बच्चे लोग देखो कितने सारे खिलौने आज ये सब हम लोग आज टेस्ट करेंगे कि कौन से खिलौने कितने बढ़िया हैं। तो इसे ऐसे ऐसे बिल आपको चाहिए बच्चे लोग तो नीचे जो गाड़ी का बटन है उसको टेप दो तो हम पे गाड़ी से स्टार्ट करते हैं। ये जो अपन को चीज़ में मिलती है 5 रुपये का है ये बच्चों देखो। ये तो बहुत मस्त है। चलो कोई बात नहीं है अपन ये स्कूटर भी है यहाँ पर। अभी स्कूटर को भी चेक करेंगे। कभी स्कूटर को चेक करने से पहले ये भाई को पहले भेज देगा जाओ भाई आप जाओ कोई बात नहीं। अब तो यहाँ पे स्कूटर है स्कूटर भैया स्कूटर देख सकते हो ये तो 10 रुपये का स्कूटर है। अरे वाह देखो कितनी अच्छी से चल रही जाओ स्कूटर आप भी जाओ देखो स्कूटर को जगह गया यहाँ पे देखो JCB ये कुछ JCB है। अरे नहीं JCB क्या करता है JCB को मतलब किसी को गाड़ी को भी उड़ा खड़ा कर सकता है ये को उठा सकता है। ये देखो कैसे देखो ये देखो कैसे इसको उल्टा कर देगा। अरे नहीं ये JCB बहुत वो मतलब बहुत ताकतवर है। ये JCB है JCB को कोई नहीं हरा सकता। ये देखो ये तो ये गाड़ी को भी ठोक घुमा दे रही है ये क्या। तो JCB आप भी जा सकते हो जाओ बाय बाय। तो अभी JCB ने इसको ही नया आओ अपन अब इसको चेक करके अब ये गाड़ी कौन सी। अरे ये क्या है इसके अंदर के जो मार्ग पार्सल होता है वो गाड़ी है। चलो इसको भी थोड़ा चला के देखते हैं। ये देखो ये तो सही से आवाज़ कर रही है मतलब ये बेकार गाड़ी है। कोई बात नहीं अपन दूसरी गाड़ी चेक करेंगे। तो इसको भगा दो ये भाग ही नहीं रहा है बच्चों को इसको जल्दी से गाड़ी में बटन दबाओ फिर ये भागेगा। ये देखो भाग गया ना आपने दबा दिया। अभी गाड़ी बच्चों को जल्दी से गाड़ी बटन को टिपो। ये देखो इसके अंदर कोई बैठा हुआ थोड़ी है नहीं अभी कोई नहीं बैठा। अरे इसके अंदर को सामान भर सकते हैं तो अपन किसको भरे रुको अभी लाते हैं सामान अपन किसको भरे। अरे नहीं अभी को किसी को नहीं भर सकते हैं। कोई बात नहीं बच्चों को जो गाग में बटने हैं जल्दी से टेप दो बच्चों को। आओ अपन इसको चला के देखते हैं ये चलता है कि नहीं चलता है देखो। अरे नहीं ये तो नहीं चल रही है। चलो कोई बात नहीं आप चल रही है। देखो ये पीछे भी होता है ये देखो आगे भी होता है। अरे वाह कितना प्यारा ट्रैक्टर है ये तो। इसके अंदर मैग भी बढ़ता है। अरे नहीं अपन अब आज चलते हैं दूसरी गाड़ी के पास। अरे देखो ये क्या ये भी क्या है ये क्या है इसका नाम क्या है बच्चों को आप लोग बताओ जल्दी से गाना में बटन टिप के। इसका नाम भी JCB है। अरे नहीं ये क्या दो JCB हो गए अपने पास को। ये JCB को अपन अभी चला के देखेंगे उससे पहले ये क्या है ये तो बाइक है। ये बाइक कैसी है इसको भी अभी चेक करते हैं। अरे नहीं इसको आप जानते हो मेरे को नहीं जानता आप अगर जानते हो तो गाना बटन दाब दो जल्दी से। अरे नहीं ये तो बहुत मस्त चल रही है। अरे देखो कितनी स्पीड में जा रही है देखो। अरे नहीं देखो देखो वो भाग गया। चलो कोई बात नहीं अपन दूसरी गाड़ी देखते हैं। चलो JCB को देखते हैं कितनी ताकतवर है। चलो JCB आप पीछे जाओ। ये क्या ये तो JCB गाड़ी को ठोकने जा रहा है। ये देखो उसको ठोक दिया और उसको ठोक कर क्या करता है ये नहीं ये क्या कर रही है वो आंटी जी का ये JCB नुकसान पहुंचा दिया। अरे नहीं ये JCB क्या करना चाहता है अभी देखते हैं। अरे नहीं JCB ये क्या करना चाहता है अभी रुको थोड़ा सा JCB ये आगे हो रहा है।